हे गाइस, मैं इंदर 24/7 एवरीथिंग से स्वागत करता हूं आप सब लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पे। हम फिर से वापसी आ चुके हैं लेकर एक नई वीडियो जो कि है आसूस ज़ेनफ़ोन मैक्स प्रो M1 पर। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हाउ टू फिक्स लो साउंड प्रॉब्लम इन एनी कस्टम रोम विच इज़ बेस्ड ऑन एंड्रॉयड 10। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक अपना आर्टिकल ड्राफ्ट किया है अपने ऑफिशियल ब्लॉग पे, जिसका यूआरएल आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा ताकि आप बाद में गो थ्रू कर सकें। तो बेसिकली इसमें इस पर्टिकुलर वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप इंस्टॉलेशन बताएंगे, कैसे डाउनलोड करना है, क्या वगैरह एंड वगैरह वगैरह सब कुछ। तो सबसे पहले आपके फ़ोन पे टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल होनी चाहिए। अगर आपको नहीं पता कैसे, तो हमने ऑलरेडी लिंक दिया है, जस्ट आप यहाँ पर टैप कीजिए। उसके बाद गूगल प्ले स्टोर में आपकी वो ऐप ओपन हो जाएगी। अगर वो इंस्टॉल नहीं है तो आपको इंस्टॉलेशन की, जैसे कि मेरे केस में ऑलरेडी इंस्टॉल है तो वो दिखा रहा है ओपन या अनइंस्टॉल। तो चलिए वापसी चलते हैं। उसके बाद है कि कैसे वो पर्टिकुलर यूटिलिटी जो कि NXP है कैसे डाउनलोड करें। इस टाइम पे ये पर्टिकुलर यूटिलिटी का कोई भी URL या कोई भी ऐसी वेब पे डायरेक्टली अवेलेबल नहीं है। ये सिर्फ हमारे टेलीग्राम ऐप्स पे या टेलीग्राम ग्रुप में अवेलेबल है, जो कि आसूस फ़ोन के लिए। तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी आपको एक URL दिया, आपको जस्ट यहाँ पर टैप करना है। जैसे कि आपने टेलीग्राम ऐप ओपन की होगी या इंस्टॉल की होगी, तो उसके बाद वो डायरेक्टली उसी में खुल जाएगा। एज सुन एज आप उसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर ये फाइल होगी TFA समथिंग करके। आपको जस्ट यहाँ पर 3 डॉट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद सेव टू डाउनलोड्स। ऑल इन ऑल ये पर्टिकुलर फाइल सिर्फ 2 MB के, तो अकॉर्डिंग टू आपके नेट स्पीड ये उतना अकॉर्डिंगली टाइम लेगी। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि डाउनलोड फोल्डर में ऑलरेडी डाउनलोड हो चुकी है विद 2.8 MB एंड सो ऑन। तो चलिए बैक चलते हैं। उसके बाद क्या करना है, आपको जस्ट TWRP में बूट करना है, देन माउंट द वेंडर पार्टीशन और जो इंस्टॉल फाइल डाउनलोड की है उसे इंस्टॉल करना है। उसके बाद वाइप कैशे डेलविक, रीबूट द फोन एंड टेस्ट योर ऑडियो। पार्ट टू दिस, अगर आप कोई भी प्रॉब्लम देखते हैं आफ्टर इंस्टॉलिंग दिस पर्टिकुलर ऑडियो यूटिलिटी, तो जस्ट अपने फ़ोन को रीबूट कर लीजिए। उसके बाद वो प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि इस पर्टिकुलर फाइल को अनइंस्टॉल करने का कोई मेथड नहीं है, जस्ट इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी मेजर इशूज़ के बाद फेस करना पड़े इसके इंस्टॉलेशन, तो आपको सिर्फ एक दोबारा से कोई ना कोई कस्टम रोम फ्लैश करनी पड़ेगी, क्योंकि ये डेवलपर की तरफ से इसे अनइंस्टॉल करने का कुछ भी नहीं है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके लिए मुझे TWRP रिकवरी में बूट करना पड़ेगा। तो फाइनली हम बूट कर पा रहे हैं अपनी TWRP रिकवरी मोड पे। तो अकॉर्डिंग टू ब्लॉग सबसे पहले हमें क्या करना है, माउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद वेंडर को सिलेक्ट करना है, देन उसके बाद जस्ट बैक जाना है। उसके बाद इंस्टॉलेशन प्रोसेस, तो इंस्टॉल बटन। उसके बाद जहाँ पे भी आपने वो डाउनलोडेड फाइल रखी हुई है, जैसे कि वो इंटरनल स्टोरेज के डाउनलोड में थी, तो वो ऑलरेडी दिखा रहा है। जस्ट इसे सिलेक्ट कीजिए। उसके बाद जस्ट स्वाइप टू कंफर्म फ्लैश। सो विद इन 1 to 2 सेकेंड ये अपना काम कर जाएगी। तो ऑल इन ऑल ये इंस्टॉल हो जाएगी। अब हमारे पास 2 ऑप्शन है, आइदर रीबूट सिस्टम और दूसरी है वाइप कैशे और डेलविक। तो मैं हमेशा बताता हूँ कि रिकमेंड करता हूँ कि आप हर एक इंस्टॉलेशन के बाद वाइप कैशे एंड डेलविक कीजिए। उसके बाद जस्ट रीबूट योर सिस्टम। तो इसके बाद मैं बताना चाहूँगा कि मैं इसे ऑडियो, इस पर्टिकुलर यूटिलिटी को इंस्टॉल करने के बाद ऑडियो के साथ आपको टेस्ट करके नहीं दिखा सकता, क्योंकि अभी मेरा जस्ट बडिंग यूट्यूब चैनल चल रहा है, बहुत ही इनिशियल स्टेजेस पे हूँ। मैं नहीं चाहता कि कोई कॉपीराइट इशू वगैरह आ जाए और उसके कारण मेरे यूट्यूब चैनल पे कोई प्रॉब्लम हो। तो आप ये पर्टिकुलर इंस्टॉलेशन करने के बाद हर एक चीज़ अपनी टेस्ट कर सकते हैं और आप अपना फीडबैक हमें नीचे प्रोवाइड कर सकते हैं। So basically this was all from our side related to how to fix low sound problem in any custom ROM which is based on Android 10 on Asus Zenfone Max Pro M1. Hope you like this video. If you really like this video, kindly share this with your friends and family. And apart to this, please subscribe to our channel because this will surely motivate us and boost us to create more videos like this in the coming future. Finally, it's the time to sign off now. Bye for now. Thanks.